बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब देख रहे हैं उसामा सैद ऑफिशियल चैनल। आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू लेकर आया हूँ Zxmco ZX70 2021 मॉडल का। सबसे पहले अगर इस बाइक की बात करें तो ये बाइक सिंपल 70 सीसी है, जैसा कि होंडा CD70 होता है। इसके अलावा Zxmco में हमें अलॉय रिम्स के साथ भी 70 सीसी मिल जाता है, सेल्फ स्टार्ट के साथ भी 70 सीसी मिल जाता है मुख्तलिफ प्राइसेस के साथ। अगर हम इस बाइक की बात करें तो स्टार्ट लेते हैं इसके स्पीडोमीटर से। स्पीडोमीटर बिल्कुल सिंपल रखा गया है, जैसा कि आप सब देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम इसकी न्यू मॉडल में चेंजिंग की बात करें तो इसकी ग्राफिक्स में चेंज आया है। जैसा कि पाकिस्तान में चलता है कि न्यू मॉडल जो भी है उसके ग्राफिक्स लाजमी कुछ ना कुछ चेंज होते हैं, तो इसी तरह इसमें भी ग्राफिक्स का चेंज थोड़ा बहुत दिया गया है। अगर हम स्पेयर पार्ट्स की बात करें, जो स्पेयर पार्ट्स होंडा CD70 में लगते हैं वही स्पेयर पार्ट्स इसी बाइक में लगते हैं, किसी किस्म का इशू हमें नहीं मिलने वाला। और इसके अलावा अगर हम इसके इंजन की बात करें, जो कि एक मेन चीज़ होती है, तो इस बाइक में हमें 90 सेंटीमीटर क्यूब का इंजन मिलता है। और आजकल जितनी भी चाइनीज़ 70 सीसी हैं वो अपने 70 सीसी में 90 सेंटीमीटर क्यूब का इंजन दे रही हैं, और इससे आपको ये फ़ायदा ये होगा कि आपकी बाइक की पिक बहुत अच्छी हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप सभी ये सोच रहे होंगे कि इससे आपकी पेट्रोल एवरेज ठीक नहीं मिलेगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। 90 सेंटीमीटर क्यूब इंजन है तो कोई बड़ा इंजन नहीं है। और इसके अलावा अगर आप पेट्रोल एवरेज की बात करें, तकरीबन 55 टू 65 किलोमीटर पर लीटर के दरमियान आपको ये बाइक एवरेज दे देगी। अगर इस बाइक की प्राइस की बात की जाए, 55,000 रुपीज़ इस बाइक की प्राइस डिमांड की गई है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो, और इस बाइक के बारे में आप सबको क्या कहना है कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट करें। और इसके अलावा अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। Echoing around these walls, fighting to create